आज तकनीकी दिमाग लगाया फिर भी कल्टीवेटर ट्रैक्टर के पीछे सीधा नहीं चल रहा था तो उल्टा करके चलाया, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से मानसून की बारिश चल रही थी तो मक्का की बिजाई करने के लिए सब खेत उपजाऊ हो गए थे। इसलिए हमने इस कबड़ खाने में पड़े कल्टीवेटर की जोड़जाड़ की, क्योंकि अगले 2 दिन तक अड़ोस पड़ोस के कल्टीवेटर मिल पाना मुश्किल था। इस कल्टीवेटर के बाहर के 2 पैरों में मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, इसलिए इसे दबाकर चलने के लिए इस पर लोड रख देते हैं। टॉपलिंग की सेटिंग करके मक्के के लिए सरी पाड़ना स्टार्ट किया तो ट्रैक्टर एक तरफ और कल्टीवेटर एक तरफ चल रहा था। इसलिए हमने सोचा ऐसा टेढ़ा मेढ़ा काम नहीं चलेगा, क्योंकि अगर भविष्य में फ्लड से पानी भरने की नौबत आई तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। इसलिए हमने तकनीकी दिमाग लगाकर बाहर के 2 पैरों को उल्टा फिट किया, तब जाके कल्टीवेटर ट्रैक्टर के पीछे सीधे लाइन में चलने लग जाता है।